20-25 मिस्सी रोटी ले आओ रे, जल्दी ले आओ रे। हाँ। 1 बाल्टी मटर पनीर और 1 भगोना पूड़ी ले आओ रे। हाँ। 3 भगोना बड़ा पाव ले आओ रे। 2 बाल्टी शरबत भी ले आओ रे। हाँ। 5 लीटर की कोल्ड ड्रिंक ले आओ रे। 50-60 बर्गर भी ले आओ रे। हाँ। 2 किलो बेसन की पकौड़ी ले आओ रे। पानी भी ले आओ रे, शरबत भी ले आओ रे। हाँ। 1 भगोना खीर पुआ ले आओ रे। 1 बाल्टी पानी भी ले आओ रे। हाँ। 1 भगोना बर्फी ले आओ रे। पानी भी ले आओ रे। हाँ। 50-100 कचौड़ी ले आओ रे। जल्दी ले आओ रे। दूध ले जाओ रे। हाँ। 2 किलो दाल की पकौड़ी ले आओ रे। हाँ। 1 बाल्टी पानी भी ले आओ रे। हाँ। बाइक ले आओ रे, हमें भी चलानी है। हाँ। 1 घड़ी ले आओ रे, टाइम भी देखना है। 2 चश्मे और दे जाओ रे। 1 टोपी भी ले आओ रे। जीन्स और पैंट दे जाओ रे। 1 मोबाइल ले आओ रे, हमें भी चलाना है, रील देखनी है। हाँ। 1 पंखा दे जाओ रे, गर्मी लगी है। हाँ। साइकिल दे जाओ रे। 2 बाल्टी पानी भी ले आओ रे। 1 कंबल ले आओ रे। 1 रजाई भी ले आओ रे। हमारे लिए जूते ले आओ रे। 2 जोड़ी चप्पल भी ले आओ रे। कपड़े ले आओ रे। 1 टोपी भी ले आओ रे। 1 कुर्सी ले आओ रे, बैठना है। 1 टेबल भी ले आओ रे। कलुआ दूध ले जा रे। 10-20 रोटी ले आ रे। हाँ। 1 डलिया कचौड़ी ले आओ रे। 2 बाल्टी पानी भी ले आओ रे। दूध ले जाओ रे। 2 किलो पेड़ा ले आओ रे। 2 बाल्टी पानी भी ले आओ रे। 3 किलो घेवर ले आओ रे। पानी भी ले आओ रे। 5 किलो गाजर ले आओ रे। 2 बाल्टी पानी भी ले आओ रे। टिंडे का अचार और 10-20 पूड़ी ले आओ रे। 1 भगोना बेड़ई जलेबी ले आओ रे। जल्दी ले आओ रे। 1 बाल्टी भेलपुरी ले आओ रे। शरबत भी ले आओ रे।